अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपको शो कर रहे हैं एक माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत गुलाबी मालवा है, जिसके ओनर है मुबीन भाई जो बहुत ही जाने माने हैं अपनी गुलाबी गोट्स के लिए दोस्तों। और आप देख सकते हैं इसके गला पट्टी अभी से माशाल्लाह दिख रही है, और ये बच्चा अभी सिर्फ 4 महीने का है। और आप इसका गुलाबीपन देखिए, एकदम फिट एंड फाइन बच्चा है दोस्तों। और आप एक बार गौर से ये वीडियो देखिए, इसके जो सींग आ रहे हैं एकदम प्योर गुलाबी में आ रहे हैं दोस्तों, एकदम प्योर मालवा में आ रहे हैं माशाल्लाह। बहुत ही शानदार है दोस्तों। आप इसकी गला पट्टी वगैरह देख सकते हैं, बहुत ही लाजवाब है। और दोस्तों, मुबीन भाई का ये नंबर व्हाट्सएप पे अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे तो आप उन्हें इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सएप कीजिए, तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे दोस्तों। और मुबीन भाई का लोकेशन शामगढ़ एमपी है। बहुत सारे लोगों को तो पता है, लेकिन अगर कोई पहली बार वीडियो देख रहा है मुबीन भाई की, तो मैं उनके लिए बता दूं कि दोस्तों ये शामगढ़ से है, और उनके गोट फार्म का नाम है गुलाबी गोट फार्म, जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है अपनी गुलाबी गोट्स के लिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। एंजॉय द वीडियो गाइस, एंड अगेन डोंट फॉरगेट टू शेयर एंड सब्सक्राइब।